हेलो बच्चों बच्चों बच्चों, आज हमारे सीएनजी ऑटो रिक्शा का ऊपर का कवर किसी ने चोरी करके लेके चले गया बच्चों। भूत आया था रात को और इस ऑटो का ऊपर का कवर ही लेके चले गया बच्चों। अब ये ऑटो तो खुला हो गया है, अगर इसमें पानी गिरेगा तो ऑटो ड्राइवर तो भीग जाएगा बच्चों, और इसमें जो सवारियां बैठेगी वो भी भीग जाएगी बच्चों, बरसात में पानी गिरेगा बच्चों। चलो हम अपने महिंद्रा ट्रैक्टर की मदद से इसका ऊपर का कवर खोदने के लिए चलते हैं बच्चों। चलो बच्चों बच्चों हमारा महिंद्रा ट्रैक्टर ऑटो रिक्शा का कवर खोदने के लिए निकल चुका है। देखो कितना ही घना जंगल से आ रहा है बच्चों, हमारा महिंद्रा ट्रैक्टर बहुत ही खतरनाक जंगल है बच्चों। तो अब हमारा महिंद्रा ट्रैक्टर ब्रिज चढ़ता हुए आ रहा है, ब्रिज भी चढ़ गया बच्चों। अब ये हमारे लकड़ी के पुल में प्रवेश कर रहा है तो देखो हमारा महिंद्रा ट्रैक्टर बिजली लकड़ी का पुल पार करते हुए आ गया बच्चों। ये क्या है बच्चों? ये तो एरोप्लेन का पंख लग रहा है, एरोप्लेन का पंख लिखा हुआ है लग रहा है दोस्तों। देखो इसमें तो 2 मिसाइल भी है, या ये तो एरोप्लेन का होगा या तो हेलीकॉप्टर का होगा बच्चों। देखो इसमें 1 मिसाइल 2 मिसाइल है और ये एक साइड का पंख है बच्चों, मतलब एरोप्लेन भी आसपास ही होगा। चलो बच्चों अब एरोप्लेन भी खोज लेते हैं और इसके दूसरे साइड के पंख भी खोजते हैं बच्चों। चलो जंगल में बच्चों, ये तो हमें एरोप्लेन का दूसरा पंख भी मिल गया बच्चों। देखो इसमें भी फोर्स लिखा हुआ है, यह भी एरोप्लेन का ही पंख है और इसमें भी 2 मिसाइल है, 1 मिसाइल और दूसरी मिसाइल, एक छोटी मिसाइल बड़ी मिसाइल बच्चों। अब इसको हम ले जाने के लिए अपने गैरेज में हम अपने मिलिट्री ट्रक को बुलाते हैं, उसमें हम ये दोनों पंख को रख लेंगे। चलो बच्चों मुझे लगता है इस मिलिट्री ट्रक में तो आएगा ही नहीं पंख बच्चों। हम जेसीबी लेके चलते हैं, जेसीबी में हम उसको ला लेंगे। चलो बच्चों जेसीबी को लेके आते हैं, हम लेके चलते हैं जहाँ पे उसके एरोप्लेन के पंख है। चलो बच्चों हमारा जेसीबी चलना स्टार्ट हो गया है। हमारा जेसीबी लकड़ी का पुल पार करते हुए इस जहाँ पे एरोप्लेन के पंख है बच्चों वहाँ पे आ गया है बच्चों। अब एरोप्लेन के पंख को इस जेसीबी के ऊपर में यहाँ रख देते हैं। तो देखो हमने जेसीबी के लोडर में इस एरोप्लेन के पंख को रख दिया है बच्चों। अब दूसरा पंख भी हम लेने चलते हैं। बच्चों हम दूसरा पंख भी लेने के लिए आ चुके हैं। ये देखो बच्चों दूसरा पंख भी यहीं पे है, चलो ले लेते हैं। इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। ये बच्चों हमने दोनों पंख को डाल दिया इसमें। अब हम इस पंख को लेके अपने गैरेज में चलते हैं बच्चों। तो हमारा जेसीबी पंख को लेके इस ब्रिज में चढ़ रहा है, बहुत ही खतरनाक ब्रिज है बच्चों, ये बहुत ही ऊंचा ब्रिज है। ये देखो बच्चों चढ़ गया हमारा जेसीबी, बहुत ही पावर है हमारे जेसीबी में बच्चों। ये देखो ये तो यहाँ पे तो हमको एरोप्लेन भी मिल गया बच्चों। हाँ बच्चों ये तो इसी एरोप्लेन का पंख लग रहा है। देखो इस एरोप्लेन में पंख नहीं है, देखो बच्चों बिना पंख के है ये एरोप्लेन। तो चलो बच्चों हम इस एरोप्लेन में ये जो पंख मिले हैं इसको लगा देते हैं। चलो बच्चों ये हमने एक पंख तो लगा दिया एरोप्लेन का, अब दूसरे एरोप्लेन वाले पंख को भी हम लगा देते हैं बच्चों। ये तो फाइटर प्लेन है बच्चों, फाइटर एरोप्लेन है। इसमें देखो 1 मिसाइल 2 मिसाइल 3 मिसाइल 4 मिसाइल 5 और 6 मिसाइल, टोटल 6 मिसाइल है बच्चों। चलो इस साइड के भी पंख को हम लगा देते हैं इस एरोप्लेन में। ये देखो बच्चों ये पंख भी लग गया इसमें, बहुत ही शानदार लग रहा है बच्चों। देखो एरोप्लेन हमारा, देखो बच्चों एरोप्लेन चल रहा है और ये
अटक गया बच्चों, देखो हमारा एरोप्लेन। चलो बच्चों, एरोप्लेन तो रेडी हो गया है। चल, बहुत ही अच्छा एरोप्लेन है बच्चों, ये देखो वाइट कलर का। ये देखो बच्चों, देखो बच्चों प्लेन उड़ रहा है। देखो बच्चों, देखो देखो देखो, ये तो वाइट चक्कर मार रहा है। देखो बच्चों कैसा लगा। चलो बच्चों, प्लेन को हम लैंड कराते हैं। लैंड हो गया बच्चों हमारा प्लेन। देखो बच्चों, जो हमें अभी तक ऑटो रिक्शा का ऊपर कवर नहीं मिला है, चलो हम अब इस मिलिट्री ट्रक की मदद से तो खोजने चलते हैं बच्चों। चलो चलो बच्चों, देखो बच्चों कितना ही घना जंगल है बच्चों। चलो चलो हम खोजने चलते हैं मिलिट्री ट्रक की मदद से। तो बच्चों ये पीला पीला क्या है बच्चों? इसमें तो ऑटो भी लिखा हुआ है, इको ऑटो, और ये ऑटो कहीं लग रहा है बच्चों। चलो इसे हम लेके अपने ऑटो रिक्शा पास चलते हैं। इसको हम मिलिट्री ट्रक में ऐसा उल्टा रख देते हैं। चलो बच्चों, अभी हम इसको गाड़ी को रिवर्स करके वापस से चलते हैं जहाँ हमारा ऑटो रिक्शा खड़ा है। बच्चों हमारा देखो मिलिट्री ट्रक आ रहा है। बच्चों हमारा मिलिट्री ट्रक इस नई एरोप्लेन के बाजू से आ रहा है। देखो जो बच्चों, आज जो हमें नया एरोप्लेन मिला है उसके बाजू से ही हमारा मिलिट्री ट्रक आ रहा है। चलो बच्चों, हम ये हमारे ऑटो पर पहुंच गया। ये देखो बच्चों, हमारा ऑटो यहीं पड़ा है। चलो इस ऑटो में हम इसको फिट कर देते हैं बच्चों। चलो बच्चों, देखो बच्चों ये फिट हो गया हमारे ऑटो में। हमारा ऑटो भी अब नया बन गया बच्चों। बाय बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर ले बच्चों। बाय बाय।